27 04942। आप कैलाश ठाकुर है ना? जी। हाइट कितने हैं? 160। वेट 54। बुखार जब दवाई से मतलब बीमार हॉस्पिटल आए थे तो आपको कितना दिन से बुखार था? बुखार करीब 1.5 महीना था। 1.5 महीना से। खांसी कितना दिन से था? खांसी लगभग 7-8 महीना पहले। जोर से बोलिए। 7-8 महीना पहले से हुआ था। अभी 7-8 महीना से ही लगातार है, बीच में छूटा नहीं था? बीच में कम हो गया फिर दवा खाने से। हाँ, अभी कितना दिन से था जब हॉस्पिटल आए हैं उस टाइम में? उस समय तो लगभग 3-4 महीना से था। ऐसे 7-8 महीना पहले से बहुत था। भूख लग रहा था कि भूख नहीं लग रहा? भूख लग रहा था। अभी नहीं आगे फिर कम किया। भूख नहीं लग रहा? जब हॉस्पिटल आए थे उस टाइम भूख नहीं लग रहा था ना? नहीं, उस समय नहीं लगा। वो बोलिए ना उस टाइम की बात। कितना दिन से ऐसा हो रहा था? 1 महीना से कि 10 दिन से कि 20 दिन से? भूख कम लगता रहा? भूख तो हमको लग रहा था, बुखार लगा ना तब सब लगा। कितना दिन से बुखार लग रहा है? बुखार तो हमको लगभग 4-5 महीना पहले लगा था। तो वजन पहले से कमजोर हो गए हैं ये सही थे? नहीं, ऐसा ही। फिर वजन कम नहीं ना हुआ पहले से? जब भूख नहीं लग रहा तो वजन कम हो जाना? नहीं, कम नहीं हुआ। सांस लेने में भी कोई दिक्कत है? हाँ, शाम में सांस लेने में कितना दिन से? सोने टाइम में कोई दिक्कत, करीब महीना दिन से होता है। छाती में दर्द भी हुआ है कभी? नहीं, दर्द नहीं हुआ। छाती में? मुंह से खून तो नहीं? नहीं, उस मुँह का खून नहीं। खाली तम्बाकू दारू तारी कुछ नहीं, कुछ कोई अमल खाने भी नहीं खाते हैं? नहीं, 10 साल से कुछ नहीं खाते हो, खाली बीड़ी पीते तो वो छोड़ दिए। इतना कब छोड़ रहे हैं? दवाई शुरू इधर शुरू छोड़? साल भर पहले से। साल भर। सही बताइएगा, दारू कभी नहीं? दारू पहले पीते थे, अभी इधर नहीं लगती? अभी कई 10 साल से छोड़ दिए। हम आपको बोलेंगे 1 से 10 तक गिनने के लिए, ठीक है? 1 से 10 तक गिनिएगा और जो हिंदी में गिनिएगा तो हिंदी में गिनिएगा, फिर 1 2 नहीं इसमें नहीं। नहीं, हाँ, हिंदी में 1 से 10 तक जब बोलेंगे तो हम रिकॉर्ड करेंगे। तो बोलिएगा 1 से 10 तक जब हम ऐसे करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर से करिएगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। खांसने की बोलिएगी तो खांसते रहिएगा जब तक हम बोलेंगे, ऐसे हाथ रखेंगे तब तक खांसिएगा, हाथ नीचे कर लेंगे तो खांसी बंद कर दीजिएगा। उधर ऊँटे की खांसी नहीं, इस पर मत खाओ। फिर दोबारा उधर ही करिएगा, इधर नहीं, हम अपना रिकॉर्ड करेंगे। सांस ले लीजिए अच्छा से, तब खांसी नहीं पड़ा। नहीं हो रहा है खांसी ना? सांस ले लीजिए, सांस ले लिए, ठीक है? 3 अब जो आ बोलिएगा, आ ऐसे करके बोलिएगा, आ। जब तक हम बोलेंगे तब तक ऐसे हाथ नीचे नहीं करेंगे। अब ई बोलिएगा, ई ऐसे करके ई बोलिएगा। अब क्या बोलिएगा? ऊ बोलिएगा। ओ
अब कोई आके कुछ नहीं बोलिएगा, 2 मिनट शांत रहिएगा। ठीक है।